खराटे आना एक आम सी आदत समझी जाती है, लेकिन अगर आपको ये आदत ज्यादा देर तक रहे तो ये आपकी नींद खराब करने के साथ साथ आपकी सेहत के लिए भी इंतहाई नुकसानदेह हो सकती है। और कई लोगों को लगातार ये आदत रहने की वजह से जिस्म में ऑक्सीजन सप्लाई कम रहती है और उनको स्लीप एपनिया जैसा मसला भी हो जाता है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ रेमेडीज बताऊंगा जिसे फॉलो करके आप खराटों से जान छुड़वा सकते हैं, और आपको कुछ ऐसी वर्जिशें बताऊंगा जिसे अगर आप करेंगे तो कुछ ही हफ्तों के अंदर अंदर आपको या आपके किसी जानने वालों को ये मसला है, उन वर्जिशों को फॉलो करके खराटों से मुकम्मल निजात पाया जा सकता है। तो वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा, और अगर आप किसी ऐसे शख्स को जानते हैं जिसको ये मसला है तो उस तक इस वीडियो को लाजमी शेयर कीजिएगा। हमारे दिमाग को मुसलसल ऑक्सीजन की सप्लाई की जरूरत होती है। जब हम सोए हुए हैं, जागे हुए हैं, हर सेकंड के लिए हमारे दिमाग को ऑक्सीजन चाहिए होती है। ये ऑक्सीजन जो हम सांस लेते हैं हमारे खून के अंदर शामिल होकर हमारे दिमाग तक सप्लाई होती है। लेकिन जब हम सोए पे खराटे ले रहे हैं तो ये पहला साइन है कि दिमाग को ऑक्सीजन कम मिकदार में मिल रही है, और अगर ज्यादा देर तक ये कंडीशन रहेगी तो दिमाग के जो सेल हैं वो स्टार्व हो जाते हैं, वो भूखे रह जाते हैं, ऑक्सीजन की कमी का शिकार होते हैं, जिसकी वजह से मसाइल आना स्टार्ट होते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये खराटे आखिर आते क्यों हैं? या तो हमारे नाक या मुंह के अंदर कोई रुकावट है, ऑब्स्ट्रक्शन है, जिसकी वजह से हमें हवा सही तरह पास नहीं हो रही, या ओबिसिटी यानी कि मोटापे की वजह से आपको ये मसला हो रहा है। और जो तीसरे नंबर पे सबसे जरूरी वजह है वो ये है कि आपका जो ओरल कैविटी है, ये जो हिस्सा है हवा का, इसके अंदर किसी किस्म की रुकावट है, और ज्यादातर ये रुकावट आपके इन मसल्स की कमजोरी की वजह से होते हैं। आपके जो ओरल कैविटी के अंदर ओरोफ्रिंजियल मसल्स होते हैं ये कई दफा कमजोर हो जाते हैं, हवा की नाली को तंग कर देते हैं, या वो मसल ढीला रहता है अंदर, जिसकी वजह से आप जब भी सांस लेते हैं तो आपको खराटे आते हैं। खराटों को कभी भी आपने इजी नहीं लेना, ये एक सीरियस कंडीशन है। अगर आपके दिमाग को ऑक्सीजन कम मिलेगी तो इसकी वजह से आपको काफी बीमारियों में मुब्तला होना पड़ सकता है, जिसमें हाइपरटेंशन, पल्मोनरी हाइपरटेंशन और इंसोम्निया जैसे मसाइल का आप शिकार हो सकते हैं। और ये लगातार कंडीशन रहेगी तो आपको स्लीप एपनिया का मसला भी हो सकता है। सबसे पहले इसके लिए वर्जिशें सीखते हैं। इसकी जो वर्जिश है इतनी आसान है कि आप किसी भी जगह पे ये कर सकते हैं। आप खातून हैं, आप किचन में कर सकती हैं, बेड पे लेटे लेटे कर सकती हैं, टीवी फिल्म वगैरह देखते हुए ये कर सकती हैं। इसके अलावा आप मेल हैं, आप ऑफिस में कर सकते हैं, बाइक पे बैठे हुए कर सकते हैं, इवन के ये एक्सरसाइजेज आप वॉशरूम में, टॉयलेट में बैठ के भी कर सकते हैं। अब इन वर्जिशों को कहते हैं ओरोफेरेंजियल एक्सरसाइजेज। इसके अंदर हम कर ये रहे होते हैं कि हमारे ये जो मसल्स हैं, अंदर वाले जो टिश्यूज हैं, इनके पट्टों को, इनको मजबूत कर रहे होते हैं, और इनको मजबूत करना इंतहाई आसान है। सबसे पहले तो आपने कंफर्टेबल पोजीशन पे बैठ के या लेट के ये एक्सरसाइज करनी है। करना ये है कि आपने अपनी जबान को दांतों के पीछे इस तरह, जिसको हम तालू कहते हैं, हमारा हार्ड पैलेट होता है, इस पे रखना है इस तरह। अच्छा, अब आपने सक्शन क्रिएट करना है, यानी कि हवा अंदर खींचनी है। सक्शन इस तरह क्रिएट करना है कि आपने जब जबान को छोड़ना है तो ये टक की आवाज आनी चाहिए। आप इस चीज को समझे जरा, ये आवाज आपने जुबान से पैदा करनी है, और आपने कोशिश करना है कि ये जोर से पैदा करनी है। जोर से आप जब जोर लगाने की कोशिश करेंगे तो आपको ज्यादा सक्शन क्रिएट करना पड़ेगा। ये देखने में बहुत आसान एक्सरसाइज लगती है कि पता नहीं इसमें जोर ही नहीं लग रहा, लेकिन आपके अंदर के मसल्स काफी ज्यादा एक्टिव होते हैं और बहुत ही इफेक्टिव एक्सरसाइज है। दोबारा करके देखिए, जबान इधर रखी, दांतों से पीछे, और जब आप ये करेंगे आपको बाकायदा तौर पे इन मसल्स में टेंशन फील होगी। इस एक्टिविटी को आपने दिन में 3 से 4 दफा करना है, और एक दफा के अंदर आपने 10 से 20 दफा करना है। यानी कि आपने 10 से 20 दफा किया सुबह, 10 से 20 दफा दोपहर किया, 10 से 20 दफा शाम किया। ये कोई जोर नहीं लगता। अब बाइक चला रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं, ड्राइव कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, उसमें आप 2-4 कुछ देर आप ये कर सकते हैं। बहुत ईजी एक्सरसाइज है। पहली एक्सरसाइज ये थी। दूसरी वर्जिश ये है कि आपने अपने होंठों को बंद करना है और अपनी जबान से होंठों को प्रेस करना है, कि सामने वाली दीवार को प्रेस करना है। अगर आप उसको साइड से देखें, और कोशिश करनी है होंठ खुल ना पाए, मुंह खुल ना पाए आपका। अच्छा, आप देखने के लिए कि वर्जिश सही हो भी रही है कि नहीं हो रही, दूसरा हाथ जरा अपने गर्दन के इस हिस्से पे आराम से रखेंगे
और जब आप ये वर्जिश कर रहे होंगे यानी कि जुबान से इसको प्रेस कर रहे होंगे, आपको फील होगा कि अंदर टिश्यूज के अंदर एक्टिविटी चल रही है। अच्छा, अब इस पुश को यानी कि इस दबाने को आपने 3 से 5 सेकंड रोक के रखना है, उसके बाद फिर ढीला छोड़ देना है। और इस वर्जिश को आपने 10 से 20 दफा करना है। इसके बाद आपने अपनी जबान को अपने साइड वाली जो गाल है उसके साथ प्रेस करना है, दूसरी तरफ पुश करना है अपनी जबान से गाल को। देखने में बहुत आसान लग रहा है कि इसमें पता नहीं जोर लग रहा है कि नहीं लग रहा, लेकिन ये बहुत ही ज्यादा साइंटिफिकली प्रूवन है, बहुत ही ज्यादा फायदेमंद एक्सरसाइज है। जबान से गाल को पुश करना है, 3 से 5 सेकंड तक रोक के रखना है, फिर ढीला छोड़ देना और दोनों साइड पे एक्टिविटी करनी है। इसके बाद आपने अपनी जबान से अपने नीचे वाले हिस्से को यानी कि ये वाला जो हिस्सा है, कोशिश करनी जबान सीधी रहेगी, नीचे वाला हिस्सा नीचे को प्रेस करेंगे, आप जबान से नीचे को जोर लगाएंगे सीधी जबान रख के। और जब आप जोर लगाएंगे आपको इस हिस्से में हरकत फील होगी। मेरी तो दाढ़ी है, नहीं आपको नजर आएगा, लेकिन अगर आप सही कर रहे हैं तो आपको नीचे वाला पैलेट मूव होता नजर आएगा। इसमें भी सेम फॉर्मूला है, 3 से 5 सेकंड आपने रोक के रखना है। जब आप ये वर्जिश करेंगे दिन में 2 से 3 दफा, आप देखेंगे कि एक दफा करने से ही आपको ये वाले मसल्स के अंदर एक्टिविटी सोरनेस सी फील होगी। तो परेशान नहीं होना, कुछ दिन करने से ही आपको फर्क महसूस होना स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद आपने वोवल्स जो हैं A, E, I, O, U, इनको आपने बोलना है, और बोलना है थोड़ा सा लंबा करके, मतलब ए खींच के, होंठों को खींच के बोलना है। A, E, I, O, U। जब आप ये एक्टिविटी करेंगे, कोशिश करें अकेले में करें, बच्चों के सामने नहीं करनी है आपने, तो आप ये एक्टिविटी करेंगे, आपके बाकायदा तौर पे आपको एक्टिविटी फील होगी, आपके मसल्स में एक्टिवेशन फील होगी, आपको सोरनेस फील होगी, विंड पाइप आपका क्लियर होगा इस एक्सरसाइज से। आपने इसको भी A, E, I, O, U 3 से 5 सेकंड के लिए इसको बोलना है, और जितना लंबा करेंगे उतना आपके लिए फायदा होगा। और इसके अंदर वेरिएशन लाने के लिए आपने अपनी पिच चेंज करनी, मतलब आवाज को, इसकी पिच चेंज की, बारीक की, लाउड की, इसके अंदर आपको ज्यादा फर्क पड़ेगा। मतलब अब आप पिच चेंज करके बोले A, E, I, O, U, ये पिच चेंज की है आपने, तो इससे भी आपके मसल्स काफी ज्यादा एक्टिव होंगे, क्योंकि ये मसल्स इस जगह पे हैं, इनको ट्रेन इस तरह किया जा सकता है। इसके लिए कोई डंबल वगैरह नहीं उठाया जा सकता कि मैं आपको कहूँ जी आपने 10 दफा डंबल फेरना आपके ठीक हो जाएगा, इसने नहीं ठीक होना, इसने इन्हीं एक्सरसाइज से ठीक होना है। इन वर्जिशों से आपके ओरोफ्रेंजियल मसल्स ट्रेन होते हैं, और आपके खराटे आने की जो तादाद है वो कम से कम होते होते आपकी जान छूटेगी इस मसले से, और आपके दिमाग को ऑक्सीजन सही तरीके से पहुंचेगी। इसके साथ कुछ टिप्स हैं जिसको फॉलो करना बड़ा जरूरी है। वर्जिशों के साथ साथ आपने कोशिश करना है जब भी आप सोएं आपने करवट लेके सोना है। अब आपकी अगर शादी हुई है, आपके पार्टनर है, तो कोशिश करें कि ये अब उनकी भी ड्यूटी है, क्योंकि आप बड़े कीमती इंसान हैं, और आपकी सेहत खराब होगी तो पूरी फैमिली इस पे सफर करेगी। तो आपने कोशिश करनी है कि आपके पार्टनर को इसके लिए थोड़ी सी आपकी हेल्प करनी पड़ेगी कि आप जब जब खराटे ले रहे हैं, देखा जाता है जो लोग बिल्कुल सीधे लेटते हैं उनमें खराटे ज्यादा आते हैं। तो आपने कोशिश करनी है कि जब भी आपके स्पाउस कोई भी जिसको खराटे आ रहे हैं, वो उनको खराटे आ रहे हैं, तो आपने उनको करवट दिलवा देनी है। करवट सबसे बेस्ट टिप है इसके लिए, आप करवट लेके लेटेंगे आपके खराटे कम हो जाएंगे, क्योंकि आपका ये एयरवे क्लियर हो जाएगा। तो कोशिश करें करवट लेके लेटें। शुरुआत में आपको किसी को क्यों देना पड़ेगा कि जी करवट ले लें, करवट ले लें, आहिस्ता आहिस्ता आपका जिस्म यूज्ड टू हो जाता है, आपको आदत हो जाएगी, फिर आप करवट लेके सोएंगे। सुन्नत तरीका भी ये है कि करवट लेके सोएं। दूसरी टिप ये है कि आपने अपने वजन को कम करना है। देखा जाता है जो लोग ओबीस होते हैं उनके अंदर ही खराटों की टेंडेंसी होती है, वही ज्यादा खराटे लेते हैं। तो कोशिश करें आप अपने नॉर्मल वेट रेंज में आए। अब नॉर्मल वेट रेंज में आना के लिए क्या किया जा सकता है, मैं एक डिटेल्ड वीडियो इस पे बना चुका हूँ कि आपने खुराक में क्या ऐड करना है कि आपका वजन कम हो, इंसुलिन रेजिस्टेंस से आपने किस तरह लड़ना है, और आपने एक्सरसाइजेस कौन सी करनी है। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपने वो एक दफा लाजमी देख लेना है और उसको फॉलो लाजमी करना है ताकि आप में वजन में बेहतरी आ सके। इसके अलावा लास्ट और सबसे इफेक्टिव टिप है कि आपने रात सोने से पहले 1 चम्मच ऑलिव ऑयल का लाजमी इस्तेमाल करना है। जो जैतून का तेल होता है, एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल, जैतून के तेल की 1 चम्मच आपने लाजमी पी लेनी है।
अब इसे पीने से होगा ये कि आपका एक तो ये एयर वे लुब्रिकेट होगा, आपकी जुबान लुब्रिकेट होगी और ऑक्सीजन की पासिंग, हवा का गुजरना काफी ज्यादा आसान हो जाएगा। तो रोजाना रात 1 चम्मच जैतून का तेल आपके लिए काफी ज्यादा रिजल्ट दे सकता है। तो ये थी वो टिप्स और ये थी वो एक्सरसाइजेज। अगर आपको ये मसला है या आपके किसी जानने वाले को ये मसला है, ये वीडियो उस तक लाजमी शेयर करें ताकि ये सदका जारिया बने और ज्यादा से ज्यादा लोगों को इससे फायदा हो सके। मेरा नाम है डॉक्टर सलमान फिरोज। अस्सलाम वालेकुम।